सो गाइज ये है वन प्लस टीवी एंड आज इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि ये आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है, इसमें कुछ प्रॉब्लम्स हैं। जैसे कि अभी आपने यहाँ पे देखा होगा कि लैग हुआ था, लिटरली लैग हुआ था। इतना महंगा टीवी है, 1 लाख रुपए का टीवी है एंड वो लैग हो रहा है। एंड बहुत सारे कम लोगों ने कवर करी थी Q1 की साउंड क्वालिटी, तो मैं इस वीडियो में उसको भी कवर करने वाला हूँ। एंड हम इस बारे में बात करेंगे कि जो साउंड बार है जो Q1 प्रो में है वो कितनी ज़्यादा वर्थ इट है। तो सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं इस वीडियो को बेसिक चीज़ों से, जो कि इसका रिमोट, जो कि अलग बनाता है जैसे और भी बहुत सारे स्मार्ट टीवी से। तो इसका जो रिमोट है वो एक तरीके से मोबाइल की तरह है, जिसमें आपको टाइप सी देखने के लिए मिलता है, जो वॉल्यूम रॉकर्स है आपको साइड में देखने के लिए मिलते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, मैं से वॉल्यूम रॉकर्स ही कर से अभी वॉल्यूम कंट्रोल कर रहा हूँ, जो कि काफ़ी ज़्यादा ऑकवर्ड लगता है एंड एक ट्रेडिशनल रिमोट से काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है। अगर आप वन प्लस के लोगों पर सिंगल क्लिक करते हो तो आपको जिस भी स्क्रीन पर होगा उससे आप सीधा होम पे आ जाओगे। एंड अगर आप प्रेस करके रखते हो तो आप उसे स्लीप मोड पर डाल सकते हो, पावर ऑफ पर डाल सकते हो, या उसे आप रीस्टार्ट कर सकते हो। तो मतलब इस तरीके से कुछ इंटरफेस है। एंड रिमोट मेरे को पर्सनली इतना पसंद नहीं आया, बट अगर आप इसे रिमोट नहीं यूज़ करना चाहते तो आप इसे वन कनेक्ट ऐप से भी चला सकते हो, जो कि प्ले स्टोर पे एंड ऐप स्टोर पे दोनों पे इजीली अवेलेबल हो जाएगा। ये एक तरीके से आपका मोबाइल ही है एंड उससे ज़्यादा आसान लगा मेरे को इसे यूज़ करना। तो इस बारे में बताने के लिए मैंने पूरा डेडिकेटेड वीडियो बनाया है। अगर आपको देखना है तो आप अभी देख सकते हो। तो आप यहाँ पे ऐसे बैक भी जा सकते हो, यहाँ से आप इसे वन प्लस का यहाँ पे सेम लोगो भी, आप उसे दबा के डायरेक्ट होम स्क्रीन पे भी आ सकते हो। यहाँ से आप गूगल असिस्टेंट भी चला सकते हैं। जो सबसे अच्छा फीचर लगा मुझे वो ये था गाइज, इससे आप डायरेक्ट स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। यस गाइज, यू हर्ड इट राइट, आप इससे एक स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो जो आपके सीधा मोबाइल में सेव हो जाएगा, एंड वो भी एक टीवी के फ्रेम में। तो मैं आपको उसको दिखाने के लिए एक बार चलो यूट्यूब पे कुछ खोल लेता हूँ। चलो गूगल असिस्टेंट भी आपको यूज़ करके दिखाता हूँ। गूगल असिस्टेंट जब आप हम इसमें यूज़ करोगे तो आपके मोबाइल का माइक्रोफोन यूज़ करेगा टीवी, एंड अगर आप जब रिमोट से गूगल असिस्टेंट अनेबल करते हो तो आपका वो मोबाइल का रिमोट का माइक्रोफोन यूज़ करेगा। तो जैसे मैंने लिखा था प्ले वॉर, मतलब मैंने बोला था प्ले वॉर मूवी ट्रेलर ऑन यूट्यूब, तो अब वो यूट्यूब पे वॉर मूवी ट्रेलर चला रहा है, जो कि उसके लिए आपको एक अच्छा इंटरनेट भी चाहिए होता है। बट साथ ही साथ मतलब मेरे को भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं लगी। इसका यूआई काफ़ी ज़्यादा सिंपल एंड काफ़ी ज़्यादा अच्छा था। ओके, ऐड आ गया तो सीधा स्किप ऐड कर देते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा भी मैंने मोबाइल से स्किप ऐड कर दिया एंड अब ये मूवी का ट्रेलर चल चुका है। अब आप देखो यहाँ पे जैसे ही मैंने स्क्रीनशॉट दबाया वो लैग हुआ था कुछ सेकंड के लिए। मतलब जब भी आप स्क्रीनशॉट लेने की कोशिश करोगे ना तब ये आपका फ़ोन, आपका ये टीवी लैग करेगा। अब मैं आपको फिर से एक बार दिखा देता हूँ। अब आप ये देखो, जैसे अभी प्लेन जा रहा है, देखो लैग हुआ था, आपने लिटरली देखा होगा, आप पॉज करके वीडियो को रिपीट करके देख सकते हो। ये कुछ एक प्रॉब्लम्स हैं। अब बात कर लेते हैं Q1 की। तो गाइस ये Q1 है, वन प्लस का Q1 मॉडल है। इसका जो स्पीकर्स हैं वो कुछ इस तरीके से आपको नीचे दिए गए हैं, जो कि मेरे हिसाब से इतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होंगे लाउडनेस के मामले। आप खुद एक बार इसकी साउंड क्वालिटी देख लो। The storms we're chasing leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. एंड गाइस अब ये है Q1 Pro, जिसमें आपको एक स्लाइडिंग मैकेनिज्म देखने के लिए मिल जाता है। एंड इसी के आपसे 20-30 हज़ार रुपये एक्स्ट्रा ले रहे हैं। मतलब इसकी भी आप साउंड क्वालिटी देख लो, डेफिनेटली उससे ज़्यादा बेटर है, बट मेरे ख्याल से वर्थ इट नहीं है। काफ़ी ज़्यादा नॉइजी एरिया में बैठा था एंड उसके बाद भी इसके स्पीकर ने काफ़ी अच्छा आउटपुट दिया। एंड आपसे अगर एक सच बात बोलूँ तो स्पीकर की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी, बट मैं आप 5-10 हज़ार रुपये डालकर एक एक्सटर्नल साउंड बार भी ले सकते हो। एंड इसमें बस आपको एक ड्रॉप डाउन ट्रांजिशन देखने के लिए मिलता है, इसलिए शायद इतना ज़्यादा कॉस्टली है। बट बाकी आपको दोनों टीवी में कुछ भी डिफरेंस देखने के लिए मिलता है, बस इस साउंड बार का डिफरेंस है। उसी वजह से इतना ज़्यादा ये कॉस्टली होता है। ये 1 लाख का हो जाता है, जो दूसरा वाला है वो थोड़ा उससे चीपर है। तो मेरे हिसाब से अगर आपको ये टीवी लेना है तो आप ले सकते हो। एंड Q1 ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है। आप एक एक्सटर्नल साउंड बार लगा लो, मेरे ख्याल से वो ज़्यादा अच्छा आपको साउंड क्वालिटी भी प्रोवाइड कर पाएगा। बट डेफिनेटली अगर आप Q1 Pro लेना चाहते हो तो वो भी बहुत अच्छा है।